अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों एवं साथियों। मैं आपको ये मेरे दोस्तों SDLG शावल, ये देखें इसकी परफॉर्मेंस देखें। ये दोस्तों ये खड्डा मारा गया इसलिए कि ये ज़मीन के अंदर इसकी खुदाई जो की गई है, इसके अंदर चारदीवारी की जाएगी, मकान बनेंगे। तो ये इधर से एक बिल्डिंग तैयार की जाएगी। ये देखो हमारे मस्जिद में कितनी गहराई से ये मटीरियल इधर से उठाया गया, मट्टी, लेकिन फिर भी इसके अंदर बो वाली रमल बहुत ज़्यादा है। ये देखिए SDLG शावल। मेरे दोस्तों इधर से रैंप बनाया जा रहा है, जिधर से ये शावल गुजर के वो टिप्पर को लोड करेगा मट्टी इसके अंदर। ये देखें
मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करो, ताकि हर वीडियो आने वाली आपके तकरीबन आपके पास पहुंच सके। तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। मैं थैंक यू तमाम दोस्तों का। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। इंशाल्लाह दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप तक के लिए अल्लाह हाफिज़।